अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आज मेरी वीडियो है वो है जी इंजन साइन के ऊपर और गाड़ी मिस फायरिंग कर रही है। चेक करते हैं मिस फायरिंग क्यों कर रही है और इंजन साइन क्यों आ रहा है। आज आप आपको दिखाऊंगा जब आप डेटा स्ट्रीम में इस चीज़ की रीडिंग चेक करनी हो तो किस तरह चेक कर सकते हैं। तो देखें वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। बट ये आ रही थी इंजन साइन इसका आ रहा है टोयोटा पासो 10 मॉडल है। तो टोयोटा में जाके स्कैन किया है तो कोड दे रही है ये P0302 स्टैंडर्ड 2 मिस फायरिंग दे रही है। तो पहले हम कर देते हैं क्लियर, इसको क्लियर हो गया, लाइट भी ऑफ हो गई और गाड़ी मिसिंग भी नहीं कर रही। एक्सीलेटर मैं दे रहा हूँ, गाड़ी मिस फायरिंग नहीं कर रही है, देखें आप। तो जब भी ऐसा कोड रास्ते में आ जाए और मिस फायरिंग कर रही हो तो आपने चेक कर लेना है, क्या कहते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ क्या चेक करना है। मगर स्कैनर पे अब दोबारा कोड नहीं आ रहा, देख रहे हैं दोबारा कोड नहीं आ रहा। जाते हैं डेटा स्ट्रीम में, ये आप देखें ज़ीरो मिस फायरिंग और 2 के अंदर मसला रीडिंग जो है अप डाउन हो रही है। 2 के अंदर इशू है। इस टाइम गाड़ी मिस फायरिंग भी नहीं कर रही, इंजन साइन भी चला गया, मगर 2 के अंदर ज़ीरो मिस फायरिंग नहीं है, मिस फायरिंग के ऊपर रीडिंग शो हो रही है। मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे कि आप डेटा स्ट्रीम में बताया करें। मैं चलो आज आपको दिखाते हैं कि जब ऐसा कोड आ जाए तो क्या करना चाहिए। तो देखें वीडियो। इस टाइम गाड़ी स्टार्ट है, ऊपर से इसका एक रिकवर खोल लेते हैं। 1 का इंजन है, टोयोटा पासो है, 2010 मॉडल है। तो ये इसकी जो 2 नंबर कोयल है, इसकी एक्शन कोयल, इसका जो है ग्रिप चैनल चेक कर लें आप। अक्सर कार की वायर टूटी होती है, मगर ये क्या हुआ है, इंजन साइन भी ऑफ होगा क्लियर करने के ऊपर और गाड़ी के अंदर मिस फायरिंग भी नहीं है और कोड भी दे रही है मिस फायरिंग का। ठीक है जी, तो अब खोलते हैं इसकी कोयल और चेक करते हैं और फ्यूल इंजेक्टर का जो ग्रिप है वो भी ठीक है। अब गाड़ी को हम करते हैं बंद इसको और एक्शन कोयल खोलते हैं। इग्निशन कोयल इस टाइम A1 है। इसकी जो रबड़ लगी हुई है कोयल की, इसकी अपनी नहीं है, ये हम चेंज कर देंगे, मगर इसका फॉल्ट नहीं है, इग्निशन कोयल ठीक है। अब हम इसका स्पार्क प्लग खोलते हैं, इसको बाहर निकालते हैं, देखते हैं उसकी क्या पोजीशन है। स्पार्क प्लग जो है वो बिल्कुल लाल सुर्ख है, का मतलब ये है इंजेक्टर भी काम कर रहा है और इग्निशन कोयल भी काम कर रही है। ये आप देखें ऊपर से ये येलो येलो हुआ है, यहाँ से ये लीक कर रहा है। लिहाजा स्पार्क प्लग चेंज करके चेक कर लेते हैं कि मिस फायरिंग जो रीडिंग है वो ज़ीरो हुई कि नहीं हुई। ये स्पार्क प्लग बिल्कुल ठीक है, ये लगाते हैं और चेक करते हैं कि रीडिंग आ रही है कि नहीं आ रही है ज़ीरो के मिस फायरिंग। इग्निशन कोयल की जो रबड़ है ये ओरिजिनल लगी हुई नहीं, ये लगी हुई है कोलेक्स सिलाई की। तो ये जो दूसरी है ये इसकी ओरिजिनल रबड़ है, ये लगा देंगे। अक्सर औकात गाड़ी धुलवाने के साथ या आप गाड़ी को धुलवाते हैं इंजन को तो पानी जाने का ख़तरा होता है। तो लिहाजा ये जो इसकी ओरिजिनल है, इसके कट बना होता है, देखें आप कट बना हुआ है, तो ओरिजिनल रबड़ लगाते हैं, इसकी फिक्स करते हैं ताकि पानी ना जा सके अगर कभी गाड़ी धुलवाएँ या कुछ चेक कराएँ तो। ठीक है, उसके बाद फिक्स करते हैं, प्लग लगा दिया है, लगाने के बाद गाड़ी चेक करते हैं
फिर डेटा स्ट्रीम में जाएंगे, चेक करेंगे मुकम्मल इसको कि अब रीडिंग मुकम्मल हुई कि नहीं हुई। तो अब इसके नीचे कोयल की फिटिंग करते हैं। दो चीज़ें हम लोगों ने चेंज की हैं। अब हम चेक करते हैं गाड़ी करके स्टार्ट कि अब हमारा काम मुकम्मल हुआ कि नहीं हुआ। तो गाड़ी होगी स्टार्ट। अब चेक करते हैं जी क्या पोजीशन है। ठीक है जी, हम जाएंगे जी, स्कैन करते हैं पहले इसको। हम जाते हैं बैक, रीड फॉर कोड, नो ट्रबल कोड जी। बैक जाएंगे, अब चेक करेंगे हम इसका मिस फायरिंग सेंटर 1 2 3 करेंगे जी। ओके, ये देखें जी, जीरो मिस फायरिंग, जीरो मिस फायरिंग, जीरो मिस फायरिंग। ठीक है जी, देख रहे हैं आप। गाड़ी को रेस दी है, गाड़ी रेस इजी ले रही है। दोबारा चेक करते हैं, ये देखें माशाल्लाह कोई इंजन साइन नहीं और ज़ीरो मिस फायरिंग। ये आज आपने मैंने आपके साथ एक नई चीज़ शेयर की है। लाजमी नहीं इग्निशन कोयल ख़राब हो, लाजमी नहीं फ्यूल इंजेक्टर ख़राब हो, लाजमी नहीं इसकी जो है वायरिंग टूटी हुई हो। जब भी ऐसा मसला आ जाए, जैसे अभी लॉन्ग पे गए हैं तो वापसी भी इंजन साइन आ गया है, मगर गाड़ी चल रही है, कोई मिस फायरिंग नहीं कर रही है और गाड़ी पिक ठीक ले रही है। मगर क्या है, जो स्पार्क प्लग था वो कमज़ोर था और इग्निशन कोयल की जो रबड़ थी ओरिजिनली थी वो भी लगा दी, मगर ओरिजिनल रबड़ का फॉल्ट नहीं है। फॉल्ट जो था वो था इसके स्पार्क प्लग का, वो इस पर कमज़ोर हो गया, लीक कर गया, जिसकी वजह से ये इशू आया। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम कायम करें, दूसरे भी करें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।